हेलो गाइस, आप सभी को टॉस लोड में स्वागत है। बीपीएल बिग बैश एडिलेड स्ट्राइकर्स वर्सेस होबार्ट हरिकेन्स बीच खेला जाएगा ये मुकाबला। आज का टॉस विनर एडिलेड स्ट्राइकर्स जीतेगा, फिक्स रिपोर्ट है। एडिलेड स्ट्राइकर्स पास हो जाएगा एंड मैच विनर एडिलेड स्ट्राइकर्स जीतेगा। सेम अमाउंट से प्ले करो, हमेशा प्रॉफिट में रहोगे। और मेरा टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ।